foodyatris. Now we are in Kerala, Allapuzha to be specific, Exotica Cruises to be more specific. So hum log hai hamari boat house mein, which is a luxury boat house, and we are on Kerala backwaters. Just have a look of this wonderful view of other boat houses going by, the Kerala backwaters, the scenery, the peace. So you know guys, there are these two kinds of tours which these guys operate. There is one tour which starts in the morning 11 a.m. and ends at 5. There's another tour which starts in the afternoon, say around noon 12, and it gets over 9 in the next morning. So what we have opted for is the 12 to 9. So the entire thing is going to be very interesting. We are going to have our lunch, we are going to have our evening snacks, dinner, maybe some drinks, and next morning breakfast, go around the backwaters, enjoy this whole thing. But before we begin, let me just show you how this thing looks like. So where you are now is the start of the boat, the nose of the boat. Here is our captain here, who will be taking us to this wonderful boat ride. And this is the initial sitting area, where you can sit down, chill, enjoy the views. अभी हम लोग ना थोड़ा सांस भी कभी बहुत ही खेलेंगे. मैं आप लोगों को ये बोट हाउस दिखाऊंगा, कितना अच्छा है, कैसे हैं, क्या क्या चीज़ें हैं इसके अंदर. चलो फॉलो मी. तो ये है ना अपना एक स्लाइडिंग डोर है, छोटे आदमी के लिए छोटा और थोड़े आदमी के लिए और, मेरे जैसे आदमी के लिए पूरा खोलना पड़ेगा. वैन यू एंटर इन हेयर यू सी देयर इज दिस लिविंग एरिया, लॉट्स ऑफ फ्रूट्स फॉर अ पर्सन लाइक मी हु लव्स फ्रूट्स. Yes, there's an air conditioner, a cooler, a dining table to eat food, and a world of the most beautiful view in God's own country. Usually, ये जो cruise boats रहते हैं या जो house boats रहते हैं, ये कोई दो room के रहते हैं, तीन room के रहते हैं, कोई single story रहते हैं, multi story रहते हैं. But let me tell you, these are self-contained in themselves. कोई भी चीज़ के लिए अपने को ज़्यादा बाहर जाने की ज़रूरत नहीं है. आ जाओ. ये है हमारा पैसेज, ये है तुम्हारे भाई का रूम, ये ना तो मेरे रूम के अंदर. ये रूम अपने आप में एक धोखा देने वाली चीज़ है. इट्स अ वेरी नाइस क्वीन बेड, अच्छे से डेकोर किया हुआ है. ऑफ कोर्स एसी तो है. बहुत ही प्यारा व्यू है बैकवाटर्स का. आगे एक मिरर है और एक छोटा सा कैबिनेट है जिसके अंदर मेरी शरीर तो पूरा नहीं माप रहा, थोड़ा पीछे हो जाऊँ तो एडजस्ट हो जाऊंगा. थोड़ी बहुत शैटरिंग नॉइस है, तो लोग क्या जब इंजन चलती रहती है, आई गेस रात के टाइम पे लोग जब बोट भुका जाते हैं तब इंजन बंद हो जाती है. अच्छा ये बात से मैं आपको बताऊँ, शेड्यूल होता कैसे. सुबह वगैरह 12 बजे आए, आपको लोग एक वेलकम ड्रिंक देते हैं, दोपहर का लंच देते हैं, फिर आपको एक राइड पर लेके जाते हैं जो कि हम जा रहे हैं, फिर आप खाते हैं लंच, फिर थोड़ा टाइम करेंगे आराम, फिर खाएंगे आप शाम का नाश्ता, उसके बाद दे टेक द बोट एंड दे पार्क समवेयर. Now the boat is parked there whole night. There are some provision stores where you can buy your provisions from. Soda chahiye, kuch khane ko chahiye. Samajh lo na, ab yahan aaye ho yaar. To wo sari cheezein aapko wahan se mil jati hain. You sleep overnight. Next day morning, they again take you for a small tour. They feed you your breakfast. Aur fir bolte hain, tata bye bye. So let me now quickly take you in the toilet area. So this is a small yet neat and clean toilet which we are seeing. This is the bathing area. ये आईने, आईने में तुम्हारा भाई, भाई के नीचे वॉश बेसिन, थोड़ा सा कैबिनेट, और इस तरफ एक नीट और क्लीन सा टॉयलेट. टॉयलेट यार नीट से क्लीन हो जावे ना तो मज़ा आ जाता है. ये एक छोटी सी खिड़की है एग्जॉस्ट के साथ. ये था अपना रूम, अभी मैं आपको लेकर जाता हूँ अंदर. कॉमन सिंक एरिया है, देयर आर सम मिनरल वाटर बॉटल्स व्हिच दे हैव केप्ट हियर. कमिंग इन हियर, दिस इज आवर किचन, आवर शेफ, एंड देन देयर आर थिंग्स व्हिच आर टू बी कुक. देयर इज सम फिश, देयर इज सम चिकन, and some masala लगाया हुआ fish. There's all the provisions are here. Everything is ready for you to
enjoy your time here. This is a little kitchen with glasses, cutlery, everything you need, they will provide it to you. So guys, these backwaters are freshwater backwaters, which you don't know about them. And there are several lakes, which are in the beach, backwaters move, they channelize these lakes. So have a look, suddenly coming from smaller backwaters, how big a backwater can be. What you can see behind me in that white thing and the few boats parked is the seaplane landing area. This is a new project which is initiated here. Now I cannot see any seaplane, but hopefully if we come back we can see one. आप लोगों ने रोड पब्लिक ट्रांसपोर्ट देखा रहेगा, एयर पब्लिक ट्रांसपोर्ट देखा रहेगा. ये देखिए बैकवाटर्स का मरीन वाटर ट्रांसपोर्ट और राधा मरीन पब्लिक ट्रांसपोर्ट. अभी हम लोग जब आ रहे थे यहाँ पे तो मुझे पता चला कि देयर आर दी स्टोर्स व्हिच आर ऑन द साइड. अपन ने भी एक स्टोर पर लगाया, देयर यू गेट ऑल द प्रोविजंस. बट इंटरेस्टिंगली दे सर्व यू वेरी गुड एंड फ्रेशली कॉट सी फूड. तो अपने को उन्होंने कुछ किंग प्रॉन्स दिखाए, दे वर लाइक ऑलमोस्ट द साइज ऑफ अ लॉबस्टर एंड दे ऑल्सो शोड मी सम क्रैब्स. बहुत फिश है, अपन वाला अभी बाद में देखेंगे. और एक इंटरेस्टिंग बात है, जो आपको सारे घर दिख रहे हैं, ऑगस्ट 15th के बाद यहाँ पर आती है बहुत भयंकर बारिश और यहाँ हो जाते हैं फ्लड्स. ऑलमोस्ट ऑल दीज हाउसेज आर रीलोकेटेड बाई द गवर्नमेंट टू सम अदर प्लेस विच इज़ नियर बाय. सो अ फ्यू किलोमीटर्स अवे मे बी दिस इज वॉट द जेंटलमैन टोल्ड अस कि वहाँ पर जाने के बाद देर आर दीज स्कूल्स और देर आर दीज हॉस्पिटल्स और देर आर दीज बिग ग्राउंड्स वेन दीज पीपल आर रीलोकेटेड फॉर अराउंड अ मंथ और सो. And then when the flood settles, when the water goes down, then they come back again. आप लोग सोचते हो कि बोट रेस कब होती है? अच्छा, बोट रेस की सेकेंड वीक ऑफ अगस्त में होती है, रादर सेकेंड सैटरडे ऑफ अगस्त. तो ये जो जहाँ पर ये सारे जो हाउस बोट्स रहते हैं उनकी स्टार्टिंग पॉइंट है, दिस कॉल्ड एज पुण्यमाला, होप आई एम सेइंग इट राइट. तो वहाँ पर बोट रेस होती है दोपहर को 2 बजे से लेके शाम को 6 बजे तक, सिर्फ एक ही दिन. तो अगर आप लोग अगस्त के टाइम पर यहाँ हो तो इफ़ यू आर प्लानिंग टू कम ड्यूरिंग अगस्त, टू ट्राई एंड प्लान इट इन द सेकेंड वीक ऑफ अगस्त. तो वो सब देख लो, पर उसके बाद अगर बारिश आ गई उसके पहले निकल लो यहाँ से, तो सकून में रहना पड़ेगा तुमको भी. अभी जो हमारी हाउस बोट है वो बैक वाटर्स से देखिए एक बड़ी लेक की तरफ जा रही है. दिस इज कॉल्ड एज वेम्बनाड लेक. ओके, सो ये अब उस लेक की तरफ जा रही है. यू वुड सी द एक्सपांस ऑफ दिस लेक. मैंने ना ऐसी एक लेक देखी थी भोपाल में जिसे कहते थे तालों में ताल भोज ताल, और ये एक दूसरी देख रहा हूँ इतनी बड़ी लेक. ये जो जगह पर हम लोग बीच में है ना, ये एक कनेक्टिंग पॉइंट है. एक जो यहाँ से हम लोग आए, एक वहाँ लेफ्ट में आपको रिवर दिख रही है, एक वहाँ रिवर दिख रही है, एक वहाँ रिवर दिख रही है, और ये सब की कनेक्टिंग पॉइंट है विच इज़ लेक वेम्बनाड. से समुंदर जैसा लग रहा है दूर से तो, पर है खैर लेक ही, फ्रेश वाटर लेक. इवनिंग स्नैक्स हैव कम इन, आंदा बची. भजियाज आर रियली वेरी क्रिस्प. बारिश में आप सुबह में भजिए खाए रहे, सबको मजा आता रहे. बारिश में केरला में बैक वाटर में बैठ के ये खाना कुछ और ही मजा है, आओ तो पता चलेगा. हम लोग आ गए हमारे बोट राइड के अगले स्टॉप पर. ये जो जगह है ना, यहाँ पर सभी बोट हाउसेज पार्क हो जाते हैं. रात के टाइम पे बोट हाउसेज चलते नहीं हैं, दे आर पार्क्ड एट वन प्लेस. वहाँ पर लोग खाते पीते हैं, रात को आराम करते हैं और नेक्स्ट डे फिर अपनी राइड शुरू करते हैं, जैसे मैंने पहले बताया था तुम्हें. एज यू कैन सी गाइस, देर आर सो मैनी बोट हाउसेज पार्क्ड हियर.
So when you come here and you're parked, then there are these small boat guys who come to you and then they ask you if you want to have a ride with them. So these small boats go through very narrow canals in the villages. So if you are interested, you can go for it. But apne liye ye boat ride hi bahut ho gayi hai. Acha, by the way, since this boat is parked, yahan par kafi machhar aur chote chote keede rehte hain. So please get your mosquito repellent along. Baaki to aise maze ki jagah hai, par thoda bahut dhyan rakhna padta hai, thoda lag gaya abhi apne ko bhi. Hai na? Hello captain, mayday, mayday, mayday. Where is the captain gone? Captain is gone to get Captain Morgan for us. This is my dinner spread. इतना बड़ा डिनर स्पेट सिर्फ एक लड़के को अपने ससुराल में मिलता है और दूसरा मिलता है ये बोट हाउस में. यू कैन सी दिस इज अवियल, दिस इज सम बीटरूट कचड़ी, दिस इज सांबर, दिस इज फिश फ्राई, दिस इज सम फिश मीन, आई थिंक दिस हैज गॉट सम ऑनियंस, टमाटो एंड कैशू इन इट, दिस इज सम मिक्स्ड वेजिटेबल, ओके सो दिस इज कैबेज, दिस इज चिकन रोस्ट, this is tapioca, this is again a Kerala fish curry which has to be eaten with tapioca, that is chicken masala, some rice, parotha, chapati. So I don't know where should I start from. Any guesses? Kerala hai to thoda chawal se shuruaat kari jaye. After our dinner, our day ends today. Tomorrow morning, again at 8 o'clock, our ride would start. We'll have our breakfast and then we'll move to another round on the backwaters. Usually, क्या होता है जब अपन ऐसे कोई होटल का पैकेज लेते हैं या कोई ऐसे यूजुअली विद फूड पैकेज लेते हैं तो खाना हमेशा अच्छा मिले ऐसी गारंटी नहीं रहती है. बट ये खाना सच में बहुत अच्छा है. ऑन अवर केरला ट्रिप वी हैव ईटन एट अ लॉट ऑफ प्लेसेस एंड दिस एक्चुअली इज ऑथेंटिक केरला फूड. मॉर्निंग गाइस, सो दिस इज अवर सेकेंड डे ऑन द हाउसबोट. सेकेंड डे मॉर्निंग का जैसे मैंने आपको शेड्यूल बताया था कि अभी अपन नींद से उठे, चाय वाय पिएंगे, नाश्ता वास्ता इन लोग अपने को खिलाएंगे. आफ्टर दैट विल बी हेडिंग बैक टू द स्टार्टिंग पॉइंट एंड दैट मार्क्स द एंड ऑफ अवर बोट हाउस. दोस्तों कहते हैं ना ब्रेकफास्ट लाइक अ किंग, सो आज समझ में आ रहा है कि राजा को क्या फीलिंग आती होगी. So I have got a very good spread here. I have got dosa, I have got some toast with bread and butter, there is some idli, there is chutney and sambar to go along with it, and omelette. Fruits kuch to apne paas the. Ye jo jagah hai na, ye aapko kabhi bhi khane peene ke andar ya luxury ke andar ya facilities ke andar naraaz nahi karenge. Like yesterday night, the sleep was very good. Acha, thoda sa bed zara dekh ke lena, iske bed to spring wale the. थोड़ा सा अनकम्फर्टेबल था बट अदरवाइज द फैसिलिटीज वॉज गुड. मॉर्निंग आई गॉट अप एट अराउंड 6:37, सुबह सुबह उसने अपने को चाय दे दी. सो ऐसे में ये आपका पूरा ख्याल रखते हैं. ये जो एक एक्सपीरियंस है ना, ये जरूर आपके बकेट लिस्ट में ऐड कर लीजिए. जब भी मौका मिले केरला आइए, एलपी आइए, एग्जॉटिका बोट हाउस में रहिए और एक दिन दो दिन इंजॉय करिए अपनी ज़िंदगी को. वो एरिया में आप जाओ, वहाँ की स्पेशलिटी खाओ ना, तो उसका मज़ा और रहता है. जैसे नॉर्थ इंडिया के पराठे, साउथ इंडिया के इडली डोसा, सांभर चटनी, दिल खुश करता है. मैं बता रहा हूँ, तीन दिन से रोज भी खाओगे ना, कभी भी दिल नहीं भरेगा. हर जगह की इडली एक से बेहतर है एक दिन की. सो गाइस, दिस इज द एंड ऑफ अवर बोट क्रूज. हियर इज अवर कैप्टन हैरी, हियर इज अवर शेफ एंड हेल्पर साबू. And hope you like this video. Do not forget to like, subscribe and share our videos. वो घंटी का बटन दबाने को नहीं भूलने का. And I have got a special message from Harry.
ഒരു ദിവസത്തെ യാത്രയാണ് ഹൗസ് ബോട്ടിൽ ഹൗസ് കൊണ്ടുവരുമ്പോൾ അത് നിങ്ങൾക്ക് ഇഷ്ടപ്പെടുകയും ചെയ്യും. നിങ്ങൾ വരികയും ഇത് കാണുകയും വേണം. പിന്നെ ഇതിന് വേണ്ടി യാത്ര ഭയങ്കര ഭംഗിയാണ്. നിങ്ങൾ യാത്ര ചെയ്യുവാൻ വേണ്ടി ഹൗസ് ബോട്ടിൽ വരികയും വേണം. പിന്നെ ഈ ചാനൽ ഇഷ്ടപ്പെടുകയാണ് നിങ്ങൾ ലൈക്കും ഷെയറും കമൻറ്റും ഇടുക. ഫുഡ് യാത്രയുടെ ഇത് ബെറ്ററായിരിക്കും. കാണുക, വരിക, ആലപ്പി.